कई बार हमने पार्टी के बैनर से और कई बार अलग जो सामाजिक संगठन है महात्मा फुले समता परिषद उस बैनर से भी कार्यक्रम किया है। इस बार का कार्यक्रम पार्टी राष्ट्रीय लोक समता पार्टी और अखिल भारतीय महात्मा फुले समता परिषद दोनों के संयुक्त तत्वावधान में 11 अप्रैल को कार्यक्रम होगा, यह तय किया गया है। आप लोगों की ये सूचना है। वेटनरी कॉलेज मैदान 11 अप्रैल के कार्यक्रम की तैयारी के लिए विभिन्न जिलों में बैठक का भी कार्यक्रम तय किया गया है। एक कंफ्यूजन जो किसी रूप में लोगों के बीच आ जाती है महागठबंधन के भविष्य को लेकर, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि राष्ट्रीय लोक समता पार्टी के मन में इस बात को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं है। राष्ट्रीय लोक समता पार्टी महागठबंधन में है, महागठबंधन में रहेगा, महागठबंधन में रहकर मजबूती से हम चुनाव लड़ेंगे और महागठबंधन की सरकार भी इस बार बनेगी। इसलिए कहीं से कोई कंफ्यूजन हमारी पार्टी के बारे में आप लोगों के मन में भी रहता है और लोगों के बीच भी सबके बारे में रहता है, सिर्फ हमारी पार्टी के बारे में नहीं रहता, सबके बारे में रहता है। लेकिन हम अपनी ओर से आज स्पष्ट करना चाहते हैं कि कोई कंफ्यूजन किसी को भी रखने की जरूरत नहीं है। हम इसी रूप में चुनाव की तैयारी में है, चुनाव भी लड़ेंगे, चुनाव भी जीतेंगे। और एनडीए की सरकार जिसने 15 वर्षों में बिहार को एक तरह से बर्बाद कर दिया है, शिक्षा का सवाल, स्वास्थ्य का सवाल, नौजवानों के रोजगार का सवाल, किसानों की समस्याएं अपनी जगह, इन तमाम मोर्चों पर नीतीश कुमार जी खेल रहे हैं। 15 साल बड़ा समय होता है। नीतीश जी के पास मैं मानता हूं व्यक्तिगत रूप से कि उनके अंदर इस बात का कौशल था कि चाहते नीतीश जी तो उसका इस्तेमाल करके इन 15 वर्षों में बिहार को बहुत आगे ले जाया जा सकता था, लेकिन उन्होंने बड़ा अवसर गंवा दिया है। आज बिहार के लोग एक तरह से अफसोस कर रहे हैं। उन्होंने बिहार को पटरी पर लाने के लिए नीतीश कुमार के ऊपर जिम्मेवारी दी, एक बार नहीं 3 बार, 3 कार्यकाल। लेकिन इसमें नीतीश कुमार जी अब बिल्कुल फेल साबित हुए हैं। वैसी परिस्थिति में अब उनके ऊपर से आम जनता का भरोसा उठ गया है। लोग विकल्प की ओर आशा भरी निगाह से देख रहे हैं और यह विकल्प और कोई नहीं, महागठबंधन विकल्प है। इसलिए इस बार महागठबंधन बहुत ही बढ़िया तरीके से चुनाव में जीत हासिल करेगा और एक अच्छी सरकार, सिर्फ बदलाव सरकार बदलने के लिए नहीं बल्कि आम जनता की जो समस्या है उन समस्याओं पर वास्तव में बदलाव दिखे, इस मकसद से सरकार बनेगी।